ये सारी लाइन जो है फेडरल की किताब से आई है। मैं अब नर्स का टेस्ट किया हूँ, मुझे नहीं पता क्या हुआ, बस होके आ गया। Assalamu alaikum. My name is Mustafa Ahmed Khan, an associate at MedAngle and a second year med student at Foundation University Medical College. Welcome to the Pre-Med podcast, where we bring you stories from all over Pakistan and beyond. In this series, Mastering the NUMS Test, previously we discussed ke NUMS Test, how do we get through that? Or now we're going to discuss ke what happens after that. So with me, I have Suleiman Lare Ben Armakan. Could you please introduce yourself? Hello, Assalamu alaikum. This is Muhammad Suleiman Rahman, currently serving as an internee at MedAngle, and I'm studying in Dow Medical College first year. Moving forward, I would appreciate to introduce our guest, Larif Fatma and Muhammad Armakan, that के वो कौन कौन से मेडिकल स्कूल्स में पढ़ रहे हैं, उनका प्री मेड कॉलेज कौन सा था, एंड ऑल्सो आई वुड लाइक देम टू टेल अबाउट देयर मेड स्कूल इन जस्ट वन वर्ड। आई एम लारा फातिमा, आई एम करेंटली अ स्टूडेंट ऑफ सेकंड ईयर एमबीबीएस एट हाईटेक आईएमएस। आई डिड माय एफएससी वगैरह एंड स्कूल फ्रॉम गैरिसन एकेडमी हाई इन केंट, और माय स्कोर एट नम्स वाज 85.9। I like to make videos. Yeah, that's all I do, basically. Hello, Assalamu alaikum everyone. My name is Muhammad Armakan. I'm a first year medical student at CMH Lahore Medical College. I gave NUMS test last year and secured 94% marks in the NUMS test. And now I am doing MBS program. I like to play sports, watch movies. That's all about myself. So moving forward, as every NUMS aspirant have a question from their seniors, which hardships do you face during the preparation? What are the NDCAT or NUMS? So what are the similarities in between them? And what were your scores about in your NUMS? So kindly describe that. Larry, please. For me, the whole NUMS MDCAT time was not smooth at all. I faced a lot of health issues, and due to which my time was not great, is what I'd say. And I feel like the biggest struggle is that one day you wake up and you're so motivated ke, oh, maine to aaj itna cover karna hai, itna cover karna hai. And the next day you wake up and it's all gone. So you're back at square one. You're like, okay, haan, kal se karna hai. You wake up with the same motivation, next day gone. I feel like that's the hardest thing about ये सारी जर्नी। और दूसरा, आई कम फ्रॉम फेडरल बोर्ड, तो आई फील लाइक मेरे लिए इट वॉज अ लिटिल ईजियर देन द पीपल हु आर नॉट फ्रॉम फेडरल बोर्ड, बिकॉज आई फील लाइक कि जब मैंने अपने सामने टेस्ट देखा तो आई कुड टेल कि ये सारी लाइन्स जो हैं फेडरल की किताब से आई हुई हैं। इट वॉज मोर अबाउट मेमोराइजिंग देन कॉन्सेप्चुअल। फिजिक्स तो मेरी वैसे अच्छी नहीं थी, तो आई वॉन्ट से एनीथिंग अबाउट दैट, बट इट वॉज मोस्टली जो है फेडरल बोर्ड का सिलेबस। तो आई फील लाइक इवन जो लोग MDCAT देते हैं, लोग कहते हैं कि फेडरल की बुक्स को टच करो, फेडरल पढ़ो, तो आई फील लाइक दैट वाज ऑलरेडी डन फॉर मी। सो आई जस्ट वेंट थ्रू माय जो है बुक्स, और उसके बाद MedAngle वाज अ वेरी, इट सेव्ड माय लाइफ। इवन इन जो है मेरे बोर्ड्स के एग्जाम से, तब भी मुझे क्विक रिविजन करनी होती थी, आई जस्ट गो एंड सॉल्व द MCQs, बिकॉज आई फील लाइक वन ऑफ द बेस्ट फीचर दैट दिस प्लेटफॉर्म ऑफर्स, इसके हर सवाल के आगे जो जवाब नहीं भी है उस आंसर का, उसकी भी एक्सप्लेनेशन मिलती है। सो इट्स अ वेरी क्विक रिव्यू का ऑप्शन। सो फील लाइक दैट हेल्प मी अलॉट, और मेरा स्कोर जो है वो 85.9 था। एंड आई कुड से कि ओ आई डिडंट प्रिपेयर वेल, बट आई एम गोना से ओ आई वाज सिक ऑन द NUMS टेस्ट डे, सो आई वाज सिक, सो आई फील लाइक दैट काइंड प्लेड अ पार्ट। बट मेरा जो है काफ़ी कॉलेजेस में एडमिशन हो गया था इस स्कोर के साथ भी, बट आई फील लाइक अब मैंने दिया था 2022 में, और अगले साल ही देखें तो इतना ज़्यादा मेरिट में डिफरेंस था, तो आई फील लाइक नाउ पीपल हैव टू डू मोर देन व्हाट आई डिड फॉर माय सेल्फ। ऑल्सो लारिफ, मैं भी तुम्हारी बात से ही एग्री करता हूँ, बिकॉज मैंने भी जो है ना आखान बोर्ड से करा है अपना प्री मेड। सो मैंने भी जब NUMS दिया था, सो आई फाउंड द बायोलॉजी पोर्शन एंड केमिस्ट्री पोर्शन वॉज all from federal books and Punjab board also, kyunki maine sirf Punjab board padha tha aur federal padha tha during my intermediate, so all of the questions were from,
इवन द बुक लाइंस वर फ्रॉम द फेडरल बोर्ड बायोलॉजी एंड केमिस्ट्री, बाकी फिजिक्स तो कॉन्सेप्चुअल थी, वो सभी सभी की सेम ही होती है. हाँ, और आई यूज दिस लाइक किप्स की किताबें आती हैं जिसमें उन्होंने हर बोर्ड्स की इन जो चीज़ें होती हैं मटेरियल कंपाइल करके लिखा होता है. फेडरल के साथ मैंने वो किताबें पढ़ी थी. आई फील लाइक दैट काइंड ऑफ कवर्ड पंजाब का पोर्शन फॉर मी एज वेल. सो इफ समवन इज थिंकिंग अबाउट दैट, आई थिंक सो फेडरल की किताबों के साथ आई देर वॉज आई हैड दीज बुक्स फ्रॉम एन अकेडमी. उसमें जो है सारी सारे बोर्ड्स का जो है ना इन्फॉर्मेशन कंपाइल करके समरीज बना के लिखी हुई थी. आई यूज दैट टू स्टडी एंड आई फील लाइक दैट काइंड ऑफ कवर्ड पंजाब का बोर्ड एज वेल फॉर मी. सो दैट इफ समवन वांट्स टू गो फॉर दोज बुक्स तो आई थिंक दैट्स अ रियली गुड ऑप्शन एज वेल. बट मैंने जब मेडेंगल यूज किया था तो तब उस पर स्मार्ट समरीज नहीं होती थी. बट यू हैव दैट नाउ एज वेल, यू हैव नोट्स. Armaghan, would you like to touch upon your experience as well? यस, फर्स्ट ऑफ ऑल सलाम अलैकुम. मेरा एक्सपीरियंस थोड़ा सा डिफरेंट है. जिस तरह स्पीकर ने कहा, लारेब ने कहा, तो मैं अपने बारे में थोड़ा डिटेल से बताता हूँ. आई एम एन इम्प्रूवर और लास्ट ईयर मैंने जब 2022 में नम्स कम टेस्ट किया, आई सिक्योर्ड 85. इट वॉज डिसअपॉइंटिंग. मैंने फेडरल बोर्ड नहीं पढ़ी थी. आई एम ए स्टूडेंट ऑफ लाहौर बोर्ड, तो मैंने एक साल गैप ईयर लिया, फेडरल बोर्ड की बुक्स पढ़ी. मेरा नम्स का टेस्ट वॉज नॉट माई फर्स्ट चॉइस के नम्स देना है, क्योंकि देर द मेन थिंग इज एम डी कैट, यू नो, सिक्योर योर एडमिशन इन अ गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज. आई गेव माई नम्स एम डी कैट द प्रीवियस ईयर, माई आगा खान यूनिवर्सिटी टेस्ट एंड माई एम डी कैट. एंड अलहमदिल्ला अलहमदिल्ला मैंने जब रिपीट किया, इम्प्रूव किया, तो मैंने तीनों स्कोर में एस किया. आई पास माई ए क्यू टेस्ट एंड आई पास माई नम्स टेस्ट विद 94%. तैयारी इसलिए की थी कि चीनस ये था कि 2020-22 में जब मैंने पंजाब बोर्ड से किया था, आई डोंट नो एनी थिंग. मैं अब नम्स का टेस्ट किया हूँ, मुझे नहीं पता क्या हुआ, बस होके आ गया. आई स्कोर 85. लास्ट ईयर दिया, मैंने तैयारी की, फेडरल बोर्ड से पढ़ा. और बल्कि सिंपल बात बताता हूँ, फेडरल बोर्ड की लाइन आती है, फेडरल बोर्ड से ही आता है, बस इंग्लिश थोड़ी टफ होती है. फेडरल बोर्ड की लाइन, जैसे उर्दू में एक मुहावरा नहीं कहते, पेपर हलवा था. नम्स का टेस्ट अगर आप रेट करें, एम डी कैट ले लें, आगा खान का टेस्ट ले लें, एम डी कैट टॉ यूनिवर्सिटी का, नम्स वॉज द ईजीएस्ट, सबसे आसान. 150 MCQs, 1.5 घंटा, और ईजी. और एक और जो क्वेश्चन कहते हैं कि नम्स का एक और पार्ट बी होता है, विच इज़ द MCQs, योर टेस्ट, योर साइकोलॉजिकल टेस्ट, वो भी बिल्कुल आसान था. बस आपने की फॉलो करनी होती है, नॉट टू एक्सट्रीम, नॉट टू मच. और इसके बाद मेरा काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था विद नम्स एम डी कैट. So, it is interesting to see in perspective जो के बाहर से फेडरल बोर्ड के बाहर से या not along yes. those lines. तो मैं खुद भी I'm also मैं फेडरल बोर्ड से पढ़ा हूँ. तो फॉर मी इट वॉज माई एक्सपीरियंस वॉज सिमिलर के इट वॉज रिलेटिवली ईजियर देन दैट ऑफ अ पर्सन जो कि बाहर से शायद किसी और बोर्ड की किताबें पढ़ रहा है या फिर और इन माई केस एनी वेज खैर माई गो एम और गोल वॉज वेरी नम सेंट्रिक क्योंकि फॉर पीपल दैट डोंट नो आई लिव वेरी क्लोज टू माई कॉलेज तो फॉर मी दैट कम्फर्ट वॉज ऑलवेज ऑन टॉप. तो मेरे जहन में हमेशा ये था कि इफ नम्स गोज वेल तो आई विल गेट इन. और लकली आई गेव माई टेस्ट इन 2022 टू, तो उस साल ये हुआ था कि एम डी कैट वॉज रिक्वायरमेंट मगर सिर्फ पासिंग उस पर. इट वॉज नॉट फैक्टेड इन टू योर एग्रीगेट एज इन टोटल. तो आई गेव माई नम्स और लकली आई गॉट इन एंड आई डेंट लुक बैक टू बी वेरी ऑनेस्ट बिकॉज My MD CAT was somewhat of a mess क्योंकि मैंने ईटा दिया था and it's a long story. लेकिन what happened was कि I eventually got in. So it was all in all अच्छा था. लेकिन खैर moving forward, Lareb, I'll come to you. What do you think के gives NUMS colleges an edge over your typical government college? If you could touch upon that. Okay, तो पहले तो I for make it more easier for me to understand as well. I asked someone from my badge के वो जो UHS में पढ़े हैं उनसे भी मैंने ये सवाल किया और मैंने फिर अपनी फाइनल ईयर की सीनियर से भी ये सवाल किया कि if they have noticed what's the difference between NUMS or UHS के colleges. और the number one thing that they say is के NUMS is way more organized than a UHS college. They say के what I've heard is के last minute exams होने वाले हैं and they change up the syllabus, they change up the pattern. And I even heard के अब इस बार जो first prof हुआ था, मैं second year में हूँ, जब first prof हुआ था they gave their viva to 14 externals which is crazy.
दिस इज क्रेजी. तो आई फील लाइक आई अग्री विद दैट इज वेल. आई फील लाइक नम्स जो है काफी ज्यादा सिस्टमेटिक है. और दूसरा, अगर प्राइवेट कॉलेजेस की बात करें तो नम्स के प्राइवेट कॉलेजेस की फी भी बहुत हद तक कम है. और उसके बाद आई फील लाइक द बिगेस्ट रीजन वाई आई, मेरा भी फाउंडेशन में हो गया था, आई फील लाइक द बिगेस्ट रीजन वाई आई चोज टू स्टे इन हाईटेक वॉज आई सॉ आई विजिटेड हाईटेक एंड आई looked at HIT and the Kent area and I fell in love. I feel like when it was so pretty, or I feel like because I was in an arm institution before, it really like, I don't know, attracted me. I was like, oh, this is it. This is what I want. This is so quiet. This is so peaceful. So if NAMS ke colleges are, I feel like much more peaceful because if they are in the Kent ke secluded se, like chota sa area, so that gives an edge. Yeah, I think that's about it. Okay, so with NUMS, everything is more organized. Exams are organized, results are on time, सब कुछ बहुत organized way में चलता है, which I feel like gives us more of a pro to be in a NUMS college. Also, NUMS college are very strict on discipline, which I feel like is not that much of a case for the UHS के colleges. Okay, one thing I have noticed in NUM colleges that they have a very high, they have very good decorum over other colleges. I'll also add to that, being in a NUMS college, while decorum is maintained and a lot of that is true, we also have something that probably is sought after, our purpose-built campuses, which I think every one of us will agree के जितने भी NUMS colleges हैं are all purpose-built campuses with good facilities and they provide a good base ताकि आप nurture हो सकें. तो I mean that is the case with me, that is the case with CMH Lahore or High Tech, and for that matter any college, and that makes it at par with other systems too. Moving on, Armaghan, would you like to tell our audience ke how do you apply to the NUM system and what is the process? या फिर नम सिस्टम, नम्स का भी टेस्ट यू अप्लाई द सेम एज एम डी कैट सिस्टम. एम डी कैट की डेटा आती है, जिस तरह एम डी कैट की डेटा आती है उस तरह नम्स की डेटा आती है. आप नम्स के पोर्टल पे जाके अप्लाई करते हैं, अपनी डिटेल्स एंटर करते हैं, फी चलान निकलता है और आप फी चलान डिपॉजिट करते हैं. फिर जैसी जैसी एग्जाम की डेट करीब आती है आपको रोल में से मिल जाती है. नॉर्मली ये देखा गया है कि नम्स का इम्तिहान एम डी कैट से पहले होता है, मगर आज से 2-3 साल पहले ऐसा नहीं हुआ था. नम्स का इम्तिहान बाद में हुआ था. नम्स का इम्तिहान एम डी कैट के आई थिंक 1-2 हफ्ते पहले होता है. तो पिछले साल 2023 में नम्स का इम्तिहान एम डी कैट से 1 हफ्ता पहले हुआ था. उसके बाद नम्स का टेस्ट होता है, नम्स का रिजल्ट भी जल्दी आ जाता है. आई थिंक 3 to 4 वीक्स में आपका रिजल्ट आता है. दे गिव यू अ परसेंटेज ऑफ हाउ यू स्कोर्ड इन द नम्स टेस्ट. उसके बाद जब यूटेस के एडमिशन खुलते हैं, इसी तरह नम्स के अपने पोर्टल पे एडमिशन खुलते हैं. दे आर टू टाइप्स, पब्लिक एडमिशन्स एंड प्राइवेट. पब्लिक में वी हैव आर्मी मेडिकल कॉलेजेस, एंड प्राइवेट में वी हैव द ऑल द CMH हाई टेक मेडिकल कॉलेजेस. फिर आप दोनों में अलग अलग अप्लाई करते हो. यू गो टू इधर टू पब्लिक, यू इधर गो टू प्राइवेट. और उसके बाद अपनी सारी डिटेल्स, एजुकेशन डिटेल्स, इंफॉर्मेशन, अपने डॉक्यूमेंट्स, सनद, रिजल्ट कार्ड, आई डी कार्ड, सारा रिजल्ट अपलोड करते हो. उसके बाद जब आप जब डेडलाइन गुजर जाती है तो फिर आपको अपने रिस्पेक्टिव कॉलेज से कॉल आता है. यानी आपको हाईटेक से कॉल आ गई है, आपको सीमर से कॉल आती है कि आप यहाँ पे एडमिशन सिक्योर करना चाहते हैं. तो उसके बाद आप वहाँ कॉलेज में जाते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स जमा कराते हैं, फ़ी जमा कराते हैं, और उसके बाद आपकी एडमिशन की सीट सिक्योर हो जाती है. ठीक, अच्छा लारे, वुड यू लाइक टू ऐड एनीथिंग? No, I think that's all. अच्छा, तो वन थिंग दैट आई विल ऐड इज के जनरली वी हैव इन द पास्ट जब हम अप्लाई करते थे तो वी यूज्ड टू हैव अ प्रायोरिटी लिस्ट कि आप इस कॉलेज में, यस, इफ यू डू, अगर आपको एडमिशन मिलता है तो प्रायोरिटी बेसिस पे मैं इधर जाऊँ इधर जाऊँ इधर जाऊँ. लेकिन लेटली देव टर्मिनेटेड दैट. तो व्हेन यू आर अप्लाइंग ऑन द साइट यू कैन अप्लाई इन टोटो. तो वन एडवाइस टू एवरीबडी वुड बी कि अगर आप अप्लाई कर रहे हो लेट्स से इन अ स्पेसिफिक कॉलेज, तो डू नॉट लीव एनीथिंग आउट. इफ देर आर लेट्स से 17 कॉलेजेस इन द सिस्टम, 17 के 17 में अप्लाई करें, क्योंकि वन रूल आई गो बाय इज अप्लाई एवरीवेयर बिकॉज यू नेवर नो कि क्या हो जाए. यू नीड टू हैव दैट क्वेश्चन. आईड से के अप्लाई एवरीवेयर एंड देन सी हाउ इट गोज. And the other thing is, keep your email notifications on.
क्योंकि आई पर्सनली नो पीपल हुव गॉट ईमेल्स एंड देव मिस्ड देयर डेडलाइंस एंड देव देन रैन टू स्टूडेंट एडमिनिस्ट्रेशन के पास एंड अ लॉट ऑफ एक्स्ट्रा फटीग दैट वुडंट हैव हैपेंड अगर वो अपनी ईमेल्स की नोटिफिकेशंस ऑन कर देते स्पेशली ड्यूरिंग दोस टाइम्स. तो दैट वुड बी इट. सो रिमांड, डू यू हैव एनीथिंग टू ऐड? वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग मुझे ऐड करनी है कि इफ एनीवन फ्रॉम द ऑडियंस इज गिविंग नम्स एमडी कैट फॉर द टू प्रिपेयर द एमडी कैट सो डोंट रिलाई ऑन दैट, क्योंकि इट डिपेंड्स कि कभी कभी नम्स एमडी कैट से पहले हो जाता है और कभी कभी जो है वो नम्स एमडी कैट के बाद हो जाता है. सो आई थिंक यू शुड बी अवेयर टू द इंफॉर्मेशन. So, moving forward, I would like Armagan to tell us about what is the criteria of merit calculation and aggregate and all that stuff. Okay, Armagan, hold on to you. so the merit calculation for NUMS colleges is similar as MDCAT, except it takes a NUMS exam. The merit is 10% metric, 40% marks of FSC, and 50% marks of MDCAT. अब इसमें एक थोड़ा मसला, थोड़ा प्रॉब्लम ये होती है कि MDCAT है आपके मार्क्स होते हैं, यू अब्टेन मार्क्स फ्रॉम 200. NUMS में ऐसा नहीं होता, दे गिव यू अ परसेंटेज एंड वो परसेंटेज को आप फॉर्मूले में लगा के अपना एग्रीगेट कैलकुलेट करते हैं. जैसा कि हर साल देखा जा रहा है कि MDCAT और NUMS का मेरिट इंक्रीज होता जा रहा है, इंक्रीज से भी इंक्रीज होता जा रहा है. तो पिछले साल ये देखा गया कि जो NUMS के जो पब्लिक मेडिकल कॉलेज जिसमें आर्मी मेडिकल कॉलेज है, उसका जो क्लोजिंग मेरिट था इट वॉज अराउंड 95.4. और इसके बाद NUMS के जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं उनमें जो टॉप मेरिट टॉप मेरिट लिस्ट पे सीमेज लाहौर, सीमेज खारिया, सीमेज मुल्तान, हाईटेक, वाह मेडिकल कॉलेज, और इन सब का मेरिट आई थिंक अराउंड 83 पे क्लोज होता है फॉर ओपन ओपन मेरिट स्टूडेंट्स. हाईटेक का मेरा जब आई थिंक जब मेरा एडमिशन हुआ था तब आई थिंक 87 पे क्लोज हुआ था, लेकिन अब इसका भी मेरिट बढ़ गया. हाईटेक का भी आई थिंक इसका भी अभी 90 तक आ गया. बट द मेरिट कैलकुलेशंस रिमेन्ड द सेम, है ना? यस हाँ आई थिंक ओके, दोस्त ठीक. रिमेंड द सेम. अच्छा मगान, कैन यू ऑल्सो टेल मी के नम्स के हमारे पास डिफरेंट कॉलेज में डिफरेंट कोटाज होते हैं इन द पब्लिक ऑल्सो इन द प्राइवेट सेक्टर? कैन यू टच अपॉन दैट टू? ओके नो द फर्स्ट कोटा इज ओपन मेरिट. इट फॉर द ऑल द एप्लीकेंट्स हु हैव डन विद द एमडी कैट, गिवन एमडी कैट एंड ऑब्टेन अ हाई मेरिट टू बी एंटर्ड इनटू द लिस्ट. उसके बाद आता है पेइंग कैडेट्स. पेइंग कैडेट्स दर वो स्टूडेंट के जिनके पेरेंट्स आर्मी में होते हैं और वो आर्मी के एक ब्रांच के जरिए अप्लाई करते हैं इनटू नम्स प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस, और उनका भी मेरिट होता है. इसके बाद एक और छोटा सा मेरिट होता है, देर आर अबाउट फॉरनर्स के जो बाहर से आते हैं. दे आर आई थिंक अराउंड 10 सीट्स इन ईच सीएमएच एंड प्राइवेट मेडिकल कॉलेज ऑफ नम्स के, उनका भी कोटा अलग से कैलकुलेट करते हैं. और इसके साथ साथ एक और पॉइंट, नम्स के कॉलेज में जो मेन थिंग्स इज द मेडिकल कैडेट्स, उनका भी अलग से कोटा होता है विच इज कैलकुलेटेड बाय द जीएचक्यू. लारे, वुड यू ऐड वुड लाइक टू ऐड एनीथिंग? आई लाइक टू ऐड के मेडिकल कैडेट्स आर नॉट इन एवरी नम्स कॉलेज. जैसे मेरे कॉलेज में मेडिकल कैडेट्स नहीं होते, सो इफ एनीवन इज गोइंग फॉर दैट तो हाँ, ये मेडिकल कैडेट्स आर ओनली प्रेजेंट इन अफिलियट सीएमएच मेडिकल कॉलेज. तो आई विल ड्रॉ अ डिमार्केशन व्हिच इज इन नम्स कॉलेजेस. प्राइवेट कॉलेजेस में वी हैव अफिलियट मेडिकल कॉलेजेस एंड देन वी हैव नम्स मेडिकल कॉलेजेस. तो अफिलियट मेडिकल कॉलेजेस आर एसोसिएटेड विद नम्स. सो वी हैव वा, वी हैव हाई टेक, वी हैव फाउंडेशन, वी हैव फिजाइया, वी हैव बहरिया, वी हैव फिजाइया रूथफाव इन कराची, एंड वी हैव अमंग डिफरेंट कॉलेजेस. एंड नम्स कॉलेजेस इन इन इट्स एसेंस वी हैव सीएमएचएस, सीएमएच लाहौर, सीएमएच खारिया, सीएमएच मुल्तान, व्हिच डू हैव मेडिकल कैडेट्स बिकॉज दे आर एसोसिएटेड विद द सीएमएच. तो इसके अलावा वी ऑल्सो हैव कोटाज फॉर व्हिच इज कॉल्ड कर जो इस साल आया है बेसिकली एएमसी में, व्हिच इज सीट्स फॉर शोहदा, एससी शोहदा कैडेट्स. तो वी हैव दैट एंड देन वी हैव स्पेशल असिस्टेंट सीट्स इन डिफरेंट कॉलेजेस. और एक्सपैट्स की भी डिफरेंट कॉलेजेस में डिफरेंट रेशियोज हैं, लेकिन दीज ये अल्टरनेट करते रहते हैं. तो बेसिकली इफ वी हैड टू पुट इट, एक ओपन मेरिट है एंड एक हमारे पास वार्ड्स ऑफ आर्मी पर्सनल के लिए है और एक एक्सपैट्स के लिए. वार्ड्स ऑफ आर्मी पर्सनल हैव डिफरेंट कंसिडरेशन कंसिडरिंग द फैक्टर्स, लेकिन
that is broadly divided isme. So I think that covers the quotas and stuff. Suleiman, would you like to add anything? All right. I would like to share my experience के last time जो है वो मैंने भी मेडिकल कैडेट्स का जो है ना, जो लोग लाइक एनी वन ऑफ यू इज डिसाइडिंग टू ज्वाइन नम्स कॉलेज थ्रू मेडिकल कैडेट्स, सो उनके लिए भी यही है कि दे हैव, उनके लिए भी यही प्रोसीजर होगा कि नम्स का उनको एप्लीकेट देना होगा और साथ ही साथ उनको जो है वो लाइक द आर्मी के टेस्ट होते हैं, लाइक इनिशियल टेस्ट होता है, ICSP टेस्ट वगैरह होते हैं, वो देना होता है. सो एनी वन फ्रॉम द ऑडियंस इज विलिंग टू गो थ्रू अ मेडिकल कैडेट, सो दिस इज ऑल द प्रोसीजर. अच्छा, तो कंक्लूडिंग दिस सेशन, आईड लाइक टू आफ्टर जस्ट अ पॉइंटर इन द एंड, के इफ आई वर टू आस्क एवरीबडी प्रेजेंट हेयर के व्हाट वुड यू चेंज इन योर जर्नी एज एन टोटो, आज से 1-2 साल पहले इफ आई वर टू टेल यू के व्हाट यू नो नाउ, तो व्हाट वुड यू हैव डन डिफरेंटली, या व्हाट मिस्टेक्स वुड यू नॉट हैव मेड? तो अरमगान, आई लाइक टू स्टार्ट विद यू. ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल टेल यू अबाउट माय फर्स्ट ईयर. द 2020 22 में मैंने पहली बार एमडीकेट दिया, नाम्स दिया. आई डिडंट नो एवरीथिंग, मुझे कुछ नहीं आता था. ये कह लें कि बस बस मुश्किल से पास हो गया. मेरा एडमिशन नहीं हुआ, गैप ईयर लेना पड़ा. मैंने चीज़ें खोल के देखी. इट वॉज नॉट लाइक कि लाहौर बोर्ड में आपने रट्टा कर दिया, आप कंसेप्ट सीखते हो. मैंने फेडरल बोर्ड के कंसेप्ट सीखे. और एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात, जो मैं एंगल के जो गाइडेंस ग्रुप है ना, उनमें क्वेश्चन आते थे. स्टूडेंट्स किसी भी बोर्ड के किसी भी टॉपिक के क्वेश्चन भेजते थे. मेरी आदत थी कुछ भी हो, किसी ने जवाब देना हो ना हो, मैं क्वेश्चन का सवाल क्वेश्चन जरूर अटैम्प्ट करूंगा, चाहे मेरा आंसर गलत क्यों ना हो. मैंने ये क्वेश्चन बहुत अटैम्प्ट किया. अभी भी पिछले साल मैंने बड़े मैसेज रीड किए हैं, सारे क्वेश्चन मोस्टली मैंने आंसर किए हैं. मैंने अपनी प्रैक्टिस बनाई, सॉल्व एवरी क्वेश्चन जो आपके पास एक्सेसिबल है. कोई आपका पेपर, कोई बुक है, मेडिकल के जो फिजिक्स के जो वेबसाइट पे क्वेश्चन रहते हैं, द बेस्ट. सॉल्व ईच एंड एवरी थिंग. कोई चीज़ नहीं आती, पूछो. नेट है, गूगल है, चैट जीपीटी है, पूछो. एकेडमी जाते हो, कॉलेज में हो, मैडम से पूछ दो, पूछो कि क्या इसका आंसर क्या है. एक और चीज़ के ट्राई टू डोंट ट्राई टू फाइट विद द एग्जाम के भाई ये तो सवाल आसान थे, मुश्किल सवाल कैसे आ गया. ट्राई टू फाइट द राइट आंसर, नॉट द करेक्ट, द राइट आंसर विच यू थिंक. और मेरी तरफ से बस इतना ही है, प्रैक्टिस ईच एंड एवरी थिंग, डोंट लीव अ क्वेश्चन. आई लव अर मकान के अंदर का मोटिवेशनल स्पीकर जो बाहर आ जाता है. लेकिन लारे, वुड यू लाइक टू ऐड समथिंग? यस. अच्छा, तो आई वाज अ फ्रेशर और आई हैड अ चॉइस टू रिपीट और मैं प्राइवेट में चली जाऊँ. तो फॉर मी पर्सनली एमडी कैट वॉज नॉट अ प्लेजेंट टाइम. ठीक है, आई आई डिड नॉट थिंक कि मेरे में इतनी कैपेसिटी है कि मैं वो चीज़ दोबारा कर सकूँ. तो आई फील लाइक इफ यू आर गोइंग थ्रू सच अ हार्ड टाइम बिकॉज ऑफ एन एंट्री टेस्ट, तो अगर आपसे नहीं हो रहा तो इट्स नॉट नेसेसरी कि आपने रिपीट ही करना है. इफ यू हैव एन ऑप्शन तो आई फील लाइक यू यू कैन गो फॉर इट, इट्स नॉट दैट बैड. और आई हैव हैड अ लॉट ऑफ पीयर्स मेरे ही बैच में जिन्होंने एडमिशन लेके दोबारा भी एमडी कैट दिया है और अच्छा स्कोर किया. तो देर इज ऑल्सो अनदर ऑप्शन उस तरह का, बट आई फील लाइक दैट्स अ हार्डर ऑप्शन. अगर आपसे अवेल होता है तो कर लें. दूसरा ये है कि जैसे मुस्तफ़ा ने पहले बोला, हर जगह अप्लाई, क्योंकि जब मैंने अप्लाई किया था तो आई नेवर इन अ मिलियन ईयर्स आई वुड हैव थॉट कि मैं हाईटेक में होती. ठीक है, आई जस्ट अप्लाइड इट जस्ट बिकॉज. और आई फील आई ऑल्सो टुक टेस्ट अदर देन द मेडिकल फील्ड जस्ट बिकॉज यू नेवर नो. ठीक है, तो मैंने सब हर चीज़ के लिए प्रिपेयर किया. मैंने ACU भी दिया, नम्स भी दिया, एम डी कैट भी दिया, उसके बाद मैंने NET भी दिया. ठीक है, मैंने हर चीज़ को टच किया बिकॉज आई जस्ट वॉन्टेड देयर टू बी वन ऑप्शन. इफ आई फेल एनी वेयर आई शुड हैव वन ऑप्शन. तो अपने लिए हमेशा ऑप्शंस ओपन रखें. और जब आपका एडमिशन हो जाता है किसी कॉलेज में, दैट डजंट मीन यू कैन नॉट ट्रांसफर. ठीक है, अगर आपका एडमिशन हो गया है तो अदर कॉलेजेस आर स्टिल गोना कॉल यू, यू आर गोना रिसीव ईमेल्स के आपका वेटिंग लिस्ट में नाम आ गया है. तो आई फील लाइक आई शाइड अवे फ्रॉम दैट बिकॉज आई थॉट के ओ आई एम नॉट गोना मेक फ्रेंड्स देयर बिकॉज मुझे यहाँ एक हफ्ता हो गया और व्हाटएवर. तो डोंट डू दैट. अगर कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी आ रही है तो वेटिंग लिस्ट के हिसाब से देखें वेयर यू स्टैंड ऑन द वेटिंग लिस्ट एंड चूज योर ऑप्शन वाइजली. टू नॉट, अगर एक जगह हो गया है तो जस्ट डोंट सेटल फॉर दैट. कीप योर आई आउट फॉर एवरीथिंग. वन मोर इम्पॉर्टेंट पॉइंट आई वॉन्ट टू एड, कि
लास्ट ईयर जब मैंने नम्स दिया था तो उसमें मैंने आंसर शीट पे मार्क कर लिया था, सो वो ना करिए कभी, बिकॉज उससे टाइम वेस्ट हो रहा था बहुत। बार बार वो मेरी आंसर शीट चेंज कर रहे थे और उससे मेरा कुछ हाफ एन आवर जो है वो वेस्ट हो गया था। सो आई वुड रिकमेंड कि वो पहले से जो है वो स्टूडेंट्स सीख के जाएं हाउ टू फिल देयर आंसर शीट, हाउ टू फिल द बबल्स। उसमें बहुत सारे ब्लंडर्स होते हैं और उसमें बहुत टाइम वेस्ट होता है। हाँ, और मेरे साथ ये था कि मैं अपने सेंटर के गलत ब्लॉक में चला गया था, तो ये भी ना कीजिएगा वरना बहुत मुश्किल हो जाती है। सो आई एग्री, ऑल ऑफ दिस मेक सो मच सेंस कि व्हेन यू गॉन थ्रू द प्रोसेस एंड यू लुक बैक, तो आपको ये पता लगता है कि वेरी जो मेन की टेक अवेज विल बी, यू विल बी हम्बल्ड। मेडिसिन इज अ हम्बलिंग जर्नी, इट इज अ हम्बलिंग प्रोसेस, एंड इट इज इम्पॉर्टेंट कि यू टेक दैट इन एंड एक्सेप्ट दैट कि होगा मेरे साथ। इट डजेंट मीन कि यू डू नॉट हैव द कैपेबिलिटी टू गो थ्रू विद इट, इट जस्ट मीन्स कि यू आर ओनली ह्यूमन, तो दैट विल कम विद इट। एंड प्लस ये कि समथिंग दैट लारी मेंशन्ड व्हिच इज इम्पोर्टेंट, आई वांट टू टच अपॉन दैट, इज ट्रांसफरिंग मेडिकल स्कूल्स व्हिच इन द नम्स सिस्टम इज रिलेटिवली वेरी इजी, क्योंकि यू हैव अ प्लेथरा ऑफ स्कूल्स इन द नम सिस्टम। तो अगर आप इफ यू वॉन्ट कि अच्छा यार मेरा एडमिशन हो गया है, लेट्स से यू कैन ट्रांसफर समवेयर, इनिशियली भी आप कर सकते हो, तो इट इज़ वेरी इजी, द फी इज कम्प्लीटली रिफंडेबल आपको, एंड यू आर ट्रांसफर्ड टू द अदर कॉलेज। एंड अगर आप लेट से आफ्टर सेकेंड ईयर भी करते हो, तो इट इज रिलेटिवली इजियर देन एन इंटर सिस्टम ट्रांसफर देन फॉर इन एज कम्पेयर टू इन द नम सिस्टम। आप योर हॉस्टलाइट, आपने दूसरे कॉलेज जाना है, यूर मूविंग एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ऑल ऑफ दैट कम्स इन। लेकिन द की टेक अवे वुड बी के एक तो प्रिपेयर योर सेल्फ एंड प्रिपेयर, प्रेपरेशन नॉट इन टर्म्स एकेडमिकली टू, इन टर्म्स के मेंटली यू यू टेल योर सेल्फ कि अच्छा यार खैर है, एंड गिव योर सेल्फ स्पेस। और दूसरा के व्हाट अमगान इज वेरी, ही एम्फसाइज अ लॉट अबाउट हिज के कंसिस्टेंसी एंड डू एवरीथिंग, डू नॉट लीव योर सेल्फ स्टैंडर्ड, कीप योर ऑप्शंस ओपन। तो आई थिंक दैट वुड बी इट। सलेमान, डू यू हैव एनीथिंग? वन मोर थिंग टू ऐड, ओके, आई हाँ हैव यार, टू से दिस। नम्स के टेस्ट की एक बात देखी मैंने, खुद देखी है 2 सालों में, कि नम्स के टेस्ट ऐसे अरेंज किए जाते थे, 5 सवाल आसान, 1 सवाल बहुत ही टफ, 10 सवाल आसान, 1 साल बहुत ही टफ। परेशान नहीं होना, पहले एक गो थ्रू करें, जो सवाल आते हैं मार्क कर दें आंसर शीट बबल पे कि भाई ये हो सकता है, ये हो सकता है। बहुत से स्टूडेंट्स इमोशनली, यार ये क्या हो गया, सवाल मुश्किल हो गया, सवाल आसान होता है, बस आपको परेशान करने के लिए ऐसा करते हैं। सिर्फ नम्स में ऐसी बात देखी जाती है, क्योंकि नम्स के फिजिक्स और इंग्लिश पोर्शन थोड़े से आउट ऑफ ट्रैक कुछ निकल जाते हैं। स्टे कूल काम, जब आप मेडिसिन में आएंगे, जब आप प्रोफ देंगे, तो आपको पता लगेगा कि आपने इसकी तैयारी कर रहे थे। स्टे कूल स्टे काम ड्यूरिंग टेस्ट एंड इंशाल्लाह इट विल बी वर्थ इट, इट विल बी वर्थ एवरी मिनट एवरी आवर यू स्टडी। हाँ, मेक सेंस। सुलेमान, डू यू हैव एनीथिंग टू ऐड? ओके, आई जस्ट वांट टू ऐड कि जिस तरह मुस्तफा ने कहा कि कंसिस्टेंसी मैटर्स अलॉट, बिकॉज इट्स 2 2 मंथ्स और 2 महीने हैं, और आपको 2 महीने सुबह से लेके रात तक पढ़ना है। तो ड्यूरिंग दिस आप बहुत टूटोगे, बहुत ब्रेक्स होंगे, योर लाइक बहुत एग्जॉस्ट होगे, आप पढ़ने का दिल नहीं करेगा, लाइक एवरी वन इज एंड यू विल सी योर इंजीनियरिंग फ्रेंड्स who are doing engineering, they are having fun with their friends and you are studying, कि तुम्हें जेलिसी होगी थोड़ी सी, but it will be worth. I'll recommend it will be worth. So yeah, consistency I guess I think it matters a lot. तो मेक सेंस अभी। तो विद दैट आईड लाइक टू कंक्लूड दिस सेशन। आईड लाइक टू थैंक एवरीवन, अरमगान, लारेब, थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग द टाइम आउट, एंड थैंक यू एवरीबडी फॉर लिसनिंग टू अस। व्हाट आई वुड लाइक टू एंड विद इज के, एज आई मेंशन्ड बिफोर, ट्रस्ट योरसेल्फ, इट्स नॉट इजी बट यू विल गेट थ्रू इट। तो with that, I am Mustafa Ahmed Khan, and Salman would like to thank all of you and keep listening to the pre-med podcast. Subscribe to the channel and use pre-med for your pre-med studies. And by the way, I want to mention it ke in Pakistan mein, pre-med by MedAngle is probably the only free platform for pre-med students that provides you
everything from A to Z, the full spectrum, the smart spectrum as we call it, जिसमें आपको सब कुछ मिलेगा. तो if you're ever wondering के कहाँ जाना है, you know where to go. So keep listening to us and thank you. Allah Hafiz. Laughs. Thank you, Allah. Yeah.